मुझे अपने बच्चों के लिए एक सुरक्षित घर बनाना है। मेरे प्यारे बच्चों, जल्दी दुनिया में आओ। आ गए मेरे नन्हे बच्चे। अब मैं तुम्हारी देखभाल करूंगी। लो बच्चों, खाना खाओ ताकि तुम मजबूत बन सको। डरो मत बच्चों, अपने पंखों पर भरोसा करो। धन्यवाद माँ, आपने हमें उड़ना सिखाया। माँ हमेशा अपने बच्चों को आसमान तक पहुँचाना चाहती है। अगर आपको हमारी प्यारी कहानी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें।